दोस्तों अक्सर आपने देखा होगा कि अगर हम ज़्यादा तीखा या तेज़ी से खाना खाते हैं तो हमें हिचकी की परेशानी हो जाती है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि हमें हिचकी क्यों आती है? दरअसल हमारे छाती और पेट के बीच डायफ्राम नाम की एक मांसपेशी होती है जो हमारे फेफड़ों में हवा भरने का काम करती है। लेकिन जब हम कोई ज़्यादा तीखा या तेज़ी से खाना खाते हैं तो डायफ्राम को कंट्रोल करने वाली नसों में कुछ हलचल सी हो जाती है, तो हमारे फेफड़ों में हवा तेजी से अंदर जाती है, जिसके कारण हिचकी की परेशानी शुरू हो जाती है। लाइक एंड सब्सक्राइब फॉर more amazing fact videos।